चल के देखो, थोड़ा सा चल के दिखाओ पेन कैसा है। कैसा लग रहा है? हाँ थोड़ी सा हैं? आराम हुआ। इसमें भी यहाँ तो दर्द दर्द भी नहीं है। है, इसमें भी हाँ। दर्द है और इसमें भी दर्द है। ये देखो हाँ दर्द है, हाँ इसमें दिखाओ, इसमें इसमें भी है। हाँ इसमें भी है। ये कब से दर्द हो रहा है? सर हो गए 4 साल तो सर हमने भी वो रिजॉल्ट निकाला संजीवनी हॉस्पिटल, हाँ, वहाँ से सर 1 महीना दवाई चल रही 1 महीना। 1 सेकंड दिखाओ, इसमें भी दर्द है, इसमें भी दर्द है, दोनों का। दोनों घुटने में। ब्लड भी थोड़ा ठीक दिखाओ, ब्लड भी थोड़ा कम दिखाओ। ये मुझे लगता है ना 3-4 साल से दर्द ये रेगुलर होता है ऐसा। हाँ सर होता है, दवाई खाने कम हो जाता है। हो सकता है, मुझे लगता है इनका वो हो गया अर्थराइटिस भी हो सकता है। अर्थराइटिस का तो जाँच हुआ नहीं है। अर्थराइटिस का सर जांच हुआ था और सर गठिया आया हर चीज़। गठिया है, वही अर्थराइटिस होता है, गठिया। तो कुछ नहीं करना है, आप बस सांस लो, एक सांस लो और छोड़ दो, सांस लेके छोड़ दो, बस। एक और सांस लो और छोड़ दो, दूध छोड़ दो, सांस लेके छोड़ दो, क्या छोड़ दो, एक सांस और लो, छोड़ दो, दूध छोड़ दो। डिसबैलेंस हुआ है, देखो ये पैर भी थोड़ा सा डिसबैलेंस हुआ है, उसी की वजह से इनका आग सब ठीक हो जाएगा। एक और छोड़ दो, ढीला छोड़ दो, अब हो गया। थोड़ा सा सांस लो और छोड़ दो, एक और सांस लेके छोड़ दो, ढीला ढीला छोड़ो, ढीला, बस। दांत बंद, सामने देखो, सामने देखो, बॉडी को पूरा लॉक करके छोड़ दो, सामने देखो, पूरा गिर जाओ, सामने देखो, सामने देखो, सामने देखो, एक और,